नमस्कार, मैं हूं राधिका देशमुख और द भोपाल न्यूज में आप सभी का स्वागत है। नोएडा में लंबे समय बाद कोरोना का बाल मरीज मिलने से अस्पताल एवं स्वास्थ्य विभाग अब सक्रिय हो गए हैं। मरीज का सैंपल दोबारा जांच के लिए भेजा गया है। साथ ही साथ उसके माता पिता व संपर्क में आए लोगों को RT-PCR जांच कराने के निर्देश दिए गए हैं। चाइल्ड PGI की निदेशक डॉक्टर ज्योत्सना मदान ने बताया कि बच्चा दोपहर करीब 1 बजे अस्पताल में लाया गया था, जिसके बाद उसकी तात्कालिक स्थिति को देखते हुए उसे वार्ड में भर्ती करा दिया गया है। बच्चे को तेज बुखार, खांसी जुकाम है, साथ ही पेट में पानी भी भर गया है। राहत की बात यह है कि बच्चे का ऑक्सीजन लेवल नियंत्रण में है। बच्चे की देखभाल के लिए विशेष टीम लगाई गई है। बच्चे के कोरोना वेरिएंट का पता लगाने के लिए नमूना इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च की जांच लैब में भेजा जाएगा। वहीं मंगलवार को गौतम बुद्ध नगर जनपद में कोविड-19 के 5 नए मरीज आए, जबकि 5 मरीजों को स्वस्थ होने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। जनपद में अभी 41 मरीज उपचाराधीन हैं। गौतम बुद्ध नगर में आने वाले समय में जिले में ही डेल्टा प्लस जैसे खतरनाक कोविड-19 वेरिएंट की जानकारी मिल सकेगी। सब कुछ ठीक रहा तो 3 माह में राजकीय आयुर्वेदिक संस्थान में जीनोम सीक्वेंसिंग की लैब बनेगी। लंबे इंतजार के बाद शासन ने जीनोम लैब को फंडिंग देने की मंजूरी दे दी है। जिम्स में एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर विवेक गुप्ता ने बताया है कि जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन के लिए 2 करोड़ रुपए की राशि की व्यवस्था कर दी गई है। लैब में इसके साथ आने वाले उपकरणों के लिए भी राशि की जरूरत पड़ेगी। इसकी जल्द ही शासन से मांग की जाएगी। जिम्स में जीनोम पर रिसर्च करने के लिए वैज्ञानिकों की अच्छी टीम मौजूद है। ऐसे में वर्ष 2020 में कोविड की लहर आने के बाद यहाँ पर जीनोम रिसर्च लैब की आवश्यकता जताई जा रही थी, जिससे अल्फा, डेल्टा, डेल्टा प्लस जैसे वेरिएंट्स का पता लगाकर उसकी रोकथाम की योजना बनाई जा सकेगी। धन्यवाद। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल द भोपाल न्यूज़ को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।